गॉडलिन इज आल्सो अनस्टॉपेबल और एक और नेड इस प्लेयर के हाथ में आपको देखने को मिल जाएगा, बट बड़ा मूव, बड़ी गलती, बहुत मैसिव मिस्टेक गॉब्लिन की तरफ से। नीड करने के लिए ओपन में गए और उनको नॉक कर दिया जाता है। नाउ ओमेगा इज द लास्ट वन स्टैंडिंग। स्काइलाइट्स गेमिंग चिकन की तरफ आगे बढ़ता हुआ क्या सपोर्ट कर पाएंगे, क्या क्लच कर पाएंगे। ओमेगा अपने आप को हील करते हैं, उनको भी पता है यहाँ पे हील करना कितना इंपॉर्टेंट बन जाता है। 1v1 सिचुएशन उनके लिए बन चुकी है। ओमेगा के हाथ में प्रीएम्प्टिव नेड जिसके कारण खुद भी थोड़ा डैमेज यहाँ पे जरूर कर सकते हैं, बट ये नेड का काफी ज्यादा फायदा उनको जरूर देखने को मिलेगा। दो प्लेयर्स को नॉक करते हैं, बट जस्ट हैपन तीसरे प्लेयर को नॉक करते हैं। जोसेफ प्ले, नो डोंट डू दैट स्काइलाइट्स, व्हाट हैव यू डन स्काइलाइट्स?